बिल्ली या कंप्यूटर, कौन है ज़्यादा तेज? दोस्तों, क्या आप जानते हैं साल 2010 में यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन के साइंटिस्ट ने कंप्यूटर की दुनिया में एक अनोखा आविष्कार करने का फैसला लिया था। कंप्यूटर्स काफ़ी एडवांस तो होते हैं, पर ऐसा कोई सुपर कंप्यूटर नहीं था जो इंसानों के चेहरे को भी पहचान सके, जैसे कि बिल्लियां बेहद आसानी से करती हैं। कंप्यूटर इंजीनियर वे लू का कहना था कि वे नेचर से इंस्पायर होकर एक ऐसा ब्रेन बना रहे हैं जो चीज़ों को याद रखने के साथ साथ मल्टीटास्किंग और कुछ छोटे फैसले खुद लेने में सक्षम होगा, बिल्कुल किसी कैट ब्रेन की तरह। पर कैट सी क्यों? साइंटिस्ट का मानना था कि कैट ब्रेन की नकल करना ह्यूमन ब्रेन के मुकाबले काफ़ी आसान है। दोस्तों, आपको ये कैट इंस्पायर्ड कंप्यूटर्स का आइडिया कैसा लगा? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और हर रोज़ नेचर से इंस्पायर्ड ऐसी अमेजिंग इनोवेशंस और आइडियाज़ के बारे में जानने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।